बोल सियावर रामचंद्र की जय। भाग छोटे अभिलाष बढ़े, करहूँ एक विश्वास। पे सुख सुनि सुजन सबे, खाले कर हई उपहार। सियावर रामचंद्र की जय। मेरा भाग छोटा है और इसका बहुत बड़ी है, इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास हो हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हंसई बके दादोर चात कहीं, हंसही मलने खल विमल बत कहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोई भी कठोर ही कहा करते हैं। जैसे बगुले हंस को, मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कविते रस के न राम पद ने हो, तेने कहे सुखद हास रस हो। भाषा बनती मोरे मति मोरी, हंसबे जोग हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए यह कविता सुखदय रहस्य रसकार काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में इन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीत न समझने के, तेने कथा सुने लागह फीके। हरे हरे पदे रति मति न को तार के, जिन्हें कहूँ मधुर कथा रघुवर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनको श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कृतज्ञ करने वाली नहीं है, जो श्री हरि के चरण हर में भेद की या ऊंचा नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूसत जिय जानी, सुनहि सुजन सराय सुबानी। कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जनगण, इस कथा को अपने जी में श्री रामचंद्र जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आखरे आराधे अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव वेद रस वेद अपारा, कविते दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भाव और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के सुंदर दोष होते हैं। कविते विवेक एक नहीं मोरे, साथ कहाऊं लेके कागज कोरे। इनमें काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य वचन कहता हूँ। मनते मोरे सब गुण रहते, बेसो देते गुण एक। सो विचार सुन हाई सुमति, जिनके विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, इसमें विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनकी निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। यही मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण सुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जहि जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं।
भनते विचित्र सुका विकृत जो, राम नाम बिनु सोहे न खो। विदु बदनी सब भांति सवारी, सोहे न बसन बिना वर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे श्री रामचंद्र जी के राम जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहते को कवि गिरते वाणी, राम नाम सब अंकित जानी। सादर कहाई सुनाए बोध गताई, मधुकर सर से संत गुण ग्राही। इसके विपरीत को कवि रची हुई सब गुणों से रहते कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते हैं और सुनते हैं, क्योंकि सज्जन भोरे की भांति गुणों को गण करने वाले होते हैं। कि यद्यपि कवित रस एकहु नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोए भरोसे मोरे मन आवा, कहीं न सुसंग बड़ापन पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तदपि इसमें श्री रामचंद्र जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। धूमहो तजय सहज करुआए, आगरो प्रसंग सुगंध बसाई। भनति बदे से वास्तु भले बारनी, राम कथा जग मंगल करनी। धुआं भी अगर के सुसंग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया है। इससे यह भी अच्छी ही समझ आ जाएगी। मंगल करनी कलिमल हरनी, तुलसी कथा रघुनाथ की। कतिकोर कविता सरत की, ज्यों सरत पावन पाथ की। प्रभु सोजस संगति भनति भल हो, यही सुजन मन भावुनी। भवंग भूति मसान की, सुमरत सुहावुनी पावुनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सुजनों के मन को उभाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र होने वाली होती है। प्रिय लागै अति सबहि ममो, भनति राम जस संग। दारु विचार की करई को, बंदाऊ मलय प्रसंग। श्री रामचंद्र जी की यश के संग से मेरी कविता सबको अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर बंधनी हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। बोले सियावर रामचंद्र की जय।